دغه دا یو اپشن نو دا کوم چې ان شو هغه ګټ کې دا چې دا به په سکرپټونو کې جی بیا می جوړي دا د 15 کې اپشن ډېر بیکار دی So guys, este como que شو यार ओरल तो है ना ये आपको दिखे नजर है बहुत खूबसूरत भाव है یو کارو کا د یو غړ نه دا د بالکل د دې غونځي کې نشه مثال کې دا غړ زما د سایډ نه دی دا په کراس کې نه دا ځکه دا سایډ خستره غل خدا کوم هغه یو دا یو چې دا لون دی کراس باندې دا غوځو مکسیکو دا سکوما دا غوځو به ځنی ये भी आप देख सकते हैं Isuzu NPR 130 बहुत मजबूत गाड़ी है चैने ऑन में बनाया है और आप देख सकते हैं ये फार्मलैंड आ गया खसरा की गाड़ी खसरा अक्सर खाए फार्मलैंड دا پوری شي وراله دا ټمټل गेस्ट हाउस دې ته کم خلک راځي خیر دغه لا جوړوم نه دي داسې خاص شپې خو یې لیټونه خبره देख सकते हैं आपको दिखाई नजर आ रहा है टमटल गेस्ट हाउस है ये न्यूयॉर्क सिटी में है जेफ बेजोस ने बनाया है पाकिस्तान की गेस्ट हाउस जोड़ा और ये टावर जो आपको नजर आ रहा है ये इलन मस्क ने बनाया हुआ है ये टेस्ला कार जो है दलदल मगर राकेट स्पेस तो वैसी खराब है हाँ ये दूसरा रॉकेट लॉन्चर है इलन मस्क की अच्छा इलन मस्क को तेरे आने में खुशआमदीद कहते हैं और मैं मुबारकबाद देता हूँ इलन मस्क को कि वो ट्रिलियनर बन गया और जी मेरे मैसेज जो उसको पहुँचा दे और ट्रिलियनर बन गया और हम इधर हमारे साथ पाकिस्तानी भी नहीं है ये आ गया ये जो आपको नज़र आ रहा है मानसेरा ये अमेरिका में है इलन मस्क की घर है मानसेरा और उगी जो है ये रहत की घर है वहाँ पर ये रहते हैं ये जो ट्रक नज़र आ रहा है आपको ये फिरौन دواخه डॉग
कपूर पण